जो हीरो की स्प्लेंडर आई हुई है, तो इसके अंदर जो इसका चेन स्पॉकेट का बेरिंग है वो खराब हो चुका है और इसकी जो कपलिंग रबड़ है वो भी खराब हो चुकी है। ये देखो, ये दोस्तों आप ये बोल्ट कटा हुआ देख रहे होंगे, तो यहाँ ये देखो इसका जो बेरिंग है कितना हिल रहा है और इसकी जो कपलिंग रबड़ भी काफी कट चुकी है। ये देखो, पहिए को हम खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों इसका जो चेन स्पॉकेट का बेरिंग है वो पूरा टूट चुका है। ये देखो इसमें ये गोलियां डली हुई हैं, ये देखो दोस्तों। तो इसे हम बाहर निकालते हैं और आपको दिखाते हैं। तो इसमें हम ये नया बेरिंग लगाते हैं। तो दोस्तों ये इसकी कपलिंग रबड़ है जो कि काफी कट चुकी है, इन्हें हम निकालते हैं।